Hi everyone, I'm your educator Sonali and welcome to your next lesson with me. Today we are going to cover class 6 chapter 6 history, new questions and ideas. So aaj ke hamare contents kya hai? The story of Buddha, the story of Kesa Gotami, Upanishads, six schools of Indian philosophy, the wise beggar, Panini, the grammarian, Jainism, the Sangha, monasteries, the system of ashrams, and revision. So before we move into it, do you want to ace your school exams with Unacademy? You do, right? How can you do it? By getting a Plus subscription. Now, if you use my code, is SP01, you get flat 10% off on the Unacademy Plus subscription. Isn't that great? Ab hum jante hain a little bit Unacademy subscription ki features kya hai. Yeah. You can learn live from the comfort of your home. You get unlimited access to all courses. You get taught by top educators of India on one platform. You get regular doubt clearing session, answer writing sessions, exhaustive coverage of syllabus, mentorship, guidance, study material, practice test, live test series, batch courses, and so much more. As you can see for the pricing, agar aap 24 months ke liye pehle 1042 per month de rahe the, with my code, after which you get 10% flat off, you will be paying 938 per month. My code is SP01. Save it. Agar aapko apni Unacademy subscription se kuch extra chahiye, to aap kya le sakte hain? Aap le sakte hain hamari iconic subscription, jo ki aapko deti hai features like personal mentorship, jisme you get one-on-one guidance from top educators of Unacademy. You get live doubt solving sessions, you get to attend exclusive doubt solving classes to discuss your academic concerns. You get weekly reports, which is a detailed report ki apne classes mein kya kar hai, attendance kya hai, performance kya hai, theek hai. You also get parent connect, so there are regular open hours and uske parents aake discuss kar sakte hai any concerns that they might have, any suggestions from their personal mentors. Phir aapko assign hota hai ek study plan. Aapka study tracker plan hoga. Monthly reviews honge. Aapki progress highlight karenge. And all benefits of the Unacademy subscription like live classes, mock tests, quizzes, structured courses, exams, syllabuses, etc. Same for pricing. Agar aap mera code use karte hain, which is SP01, you get flat 10% off. And earlier on, for example, if for 24 months you were paying 2000 per month, now you will just be 1800 per month. Agar aapko Unacademy ki free special class features ke bare mein janna hai, so you get live real time interaction using chats and emojis. You get to ask as many questions as you want. Questions tab. You get to participate in live poll quizzes, and you get to see your name up on the live poll leaderboards, and you get to compete with your friends. Isn't that so exciting? Welcome to my class. I am Sonali and I am a social studies educator at Unacademy. I have done my Bachelor of Arts Honors from Fuqua University in Psychology and International. I have worked as an academic researcher at multiple places, and I can speak in Hindi and English. Let's get into our chapter for today, and the first topic is the story of the Buddha. Now, hume pata hai ki Siddhartha, also known as Gautam, the founder of Buddhism, was born around 2500 years ago. This was a time of rapid change in the lives of so, jo Siddhartha the, jo Gautam Buddh ki tarah jane jate hain, jinko hum Buddhism ka founder bola jata hai, they were born
अबाउट 2500 years ago, एंड दिस वॉज अ टाइम ऑफ रैपिड चेंज इन द लाइव्स ऑफ पीपल. एज यू सॉ इन चैप्टर 5, सम किंग्स इन द महाजनपदास वर ग्रोइंग मोर एंड मोर पावरफुल. ठीक है, न्यू सिटीज वर डेवलपिंग एंड लाइफ वॉज चेंजिंग इन द विलेजेस. मैनी थिंकर्स वर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड दीज चेंजेस इन सोसाइटी. They also wanted to try and find out the true meaning of life. The Buddha belonged to a small gana known as a Sakya gana and was a Kshatriya. When he was a young man, he left the comforts of his home in search of what? So, kya tha ki kafi jaise jaise ye jo kings the Majapahit mein, they were growing more powerful. Newer cities were coming up, new villages were coming up. Everything was changing and काफ़ी जो thinkers थे उस time के, तो they were trying to understand कि change society में हो क्यों रही. They also wanted to understand कि you know life का true meaning क्या है and क्या हो रहा है हमारे अराउंड, ऑल अराउंड जो हमारे हो रहा है उसको हम कैसे समझें क्योंकि इतना कॉम्प्लिकेटेड. तो जो बुद्धा थे, he belonged to a small gana, का नाम था सक्य gana and he was a क्षत्रिय. And जब वो young man थे एक, तो वो एक किंगडम में रहते थे, लेकिन वो अपना सारे कंफर्ट्स छोड़ के नॉलेज के सर्च में निकल गए. ठीक है, बहुत बहुत साल ही वॉन्डर्ड फॉर सेवरल इयर्स. ही मेट डिफरेंट, ही यूज टू होल्ड डिस्कशन विद अदर थिंकर्स एंड देन ही फाइनली डिसाइडेड टू फाइंड हिज ओन पाथ टू एंड मेडिटेटेड फॉर डेज ऑन एंड अंडर अ पीपल ट्री एट द बोधगया एंड बिहार. अब ना वो काफ़ी काफ़ी समझते रहे, वो घूमते रहे, नए नए लोगों से मिलते थे, डिस्कशंस करते थे, नॉलेज शेयर करते थे. उन्होंने रियलाइज़ करा कि यार मुझे तो अपना पार्ट टू रियलाइजेशन अब खुद ढूंढ. तो उन्होंने बहुत बहुत दिनों तक मेडिटेट करा एक पीपल ट्री के नीचे जो बोध गया बिहार में था, जहाँ पे ही गॉट एनलाइटेंड. उसके बाद उनको बोला जाता है बुद्धा और द वाइज वन. उसके बाद वो गए सरनाथ विच इज़ नियर वाराणसी, जहाँ पे उन्होंने पहली बार जो रियलाइजेशन उनको गेन हुई है उसके बारे में क्या करा, उसके बारे में सिखाया पढ़ाया. ही स्पेंड द रेस्ट ऑफ हिज लाइफ ट्रैवलिंग ऑन फुट, गोइंग फ्रॉम प्लेस टू प्लेस, टीचिंग पीपल टिल ही पास्ड अवे एट कुसीनाथ. सो नाउ व्हाट हैपेंड इज दैट उन्होंने अपनी बाकी लाइफ फुट पे ट्रैवल करी, प्लेस टू प्लेस वो जाते थे, लोगों को सिखाते थे, टिल ही पास्ड अवे एट कुसीनाथ. द बुद्धा टॉट दैट लाइफ इज फुल ऑफ सफरिंग एंड अनहैप्पी एंड दिस इज कॉज्ड बिकॉज वी हैव क्रेविंग्स एंड डिजायर व्हिच ऑफन कैन नॉट बी. उनका मानना था कि लाइफ इज फुल ऑफ सफरिंग एंड अनहैप्पीनेस. ये क्यों होता है, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे डिजायर होते हैं. समटाइम्स इवन इफ वी गेट व्हाट वी वी आर नॉट सेटिस्फाइड एंड वॉन्ट इवन मोर ऑन अदर थिंग. उनका मानना था कि ह्यूमन्स को कुछ मिल भी जाता है तो भी वो ईजिली सेटिस्फाइड नहीं होते, दे कीप वॉन्टिंग मोर आउट ऑफ लाइफ, दे कीप वॉन्टिंग अदर थिंग. अब आप देखेंगे ये है वो स्तूपा सरनाथ पे, जहाँ पे वाराणसी में उन्होंने पहली बार सिखाया था. दिस बिल्डिंग इज नोन एज अ स्तूपा एंड इट वॉज बिल्ट टू मार्क द प्लेस वेयर द बुद्धा फर्स्ट टॉट हिज. Now the Buddha described this as thirst or tanha, और चीज़ें चाहने की जो want है जो, इसको क्या बोलते थे बुद्धा, thirst बोलते थे या तनहा बोलते. उन्होंने सिखाया कि जो constant craving है this could be removed by the following moderation. तो हर चीज़ में एक नियम बनाने से, हर चीज़ में एक बैलेंस बनाने से और एक sort of moderation follow करने से ये जो thirst थी, जो sort of कॉन्स्टेंट नीड थी, ये सॉल्व हो सकती थी. उन्होंने लोगों को ये भी सिखाया कि यू शुड बी काइंड, यू शुड रिस्पेक्ट अदर पीपल, यू शुड रिस्पेक्ट लाइव्स ऑफ अदर्स इंक्लूडिंग एनिमल. उन्होंने बोला कि हमारे जो हमारे साथ जो भी होता है हमारी लाइफ में, दैट हैपन्स एज अ रिजल्ट ऑफ आर एक्शंस, जिसको वो बोलते थे कर्मा. चाहे वो गुड हो या बैड हो, इट विल अफेक्ट इस लाइफ में या नेक्स्ट लाइफ में अकॉर्डिंग टू. The Buddha taught in the language of the ordinary people Prakrit, so everybody could understand. ठीक है, he also encouraged people to think for themselves rather than to simply accept what he said.
story of Kisa Gotami. Now, here is a famous story about the Buddha. Once there was a woman named Kisa Gotami, whose son had just died. She was so sad that she roamed to the cities of this, carrying the child with her, asking for help to bring him. A kind man took her to Buddha. The Buddha said, "Bring me a handful of mustard seeds and I will bring back your child." Kisa Gotami was overjoyed and started to run off at once. But Buddha gently stopped her and added, "The seeds must come from the house of a family where nobody is." Kisa Gotami went from door to door, but wherever she went, she found that someone on the other, father, mother, sister, brother, husband, wife, child, uncle, aunt, grandfather, grandmother, somebody had died. So, kya tha ki? Kya aisi cheez thi jo Buddha Kisa Gotami ko dikhane ki? Ki har kisi ki life mein death aati hai. And everywhere she went, she found that somebody or the other had died. So, nobody else can avoid this. Okay. Now, same around the time jab Lord Buddha was preaching. And thoda sa, I think, usse pehle, other thinkers were also trying to find out. Upanishads ki hum baat kare. Now, some of them wanted to know about life or death. So, kuch logo ko to same janna tha life or death ke. Lekin others wanted to know, ki jo hum sacrifice kare, ye kyun kare? Why were these sacrifices being made? So, many of these thinkers felt that there was something permanent in the universe that would last even after death. तो बहुत सारे थिंकर्स को लगता था कि हमारी डेथ के बाद भी देर इज समथिंग परमानेंट इन द यूनिवर्स विच विल लास्ट ऑन. उन्होंने इस चीज़ को कैसे डिस्क्राइब करा? उन्होंने इसको बोला आत्मा और द इंडिविजुअल, ठीक है, और ब्राह्मण या फिर यूनिवर्सल सोल. अब उन्होंने बिलीव करा कि अल्टीमेटली बोथ आत्मन एंड ब्राह्मण वर वन एंड मेनी ऑफ द आइडियाज वर रिकॉर्डेड इन द उपनिषद. दिस वॉज पार्ट ऑफ द लेटर वेदिक टेक्स्ट. एंड उपनिषद का मतलब होता है अप्रोचिंग एंड सिटिंग नियर. और इन टेक्स्ट इसमें क्या था, ये टेक्स्ट कंटेन्ड कॉन्वर्सेशंस बिटवीन टीचर्स एंड स्टूडेंट्स. ऑफन आइडियाज वर प्रेजेंटेड थ्रू सिंपल डायलॉग्स. मोस्ट उपनिषद थिंकर्स वर मेन, स्पेशली ब्राह्मण्स एंड राजा. ओकेजनली देयर इज मेंशन ऑफ वुमेन थिंकर्स सच एज गार्गी, who was famous for her learning and participated in debates held in royal court. Poor people rarely took part in these. So mostly hote the men, brahmins, rajas. Lekin ek baar aisa mention hai, ek woman thinker ka Gargi. One famous exception, ab poor people bhi bahut kam hote the Upanishads mein mention. Lekin one famous exception was Satyakama Jabala, who was named after his mother, the slave woman. He had a deep desire to learn about reality and was accepted as a student by a Brahmin teacher named Gautam, and he became one of the best thinkers of that time. So many of the ideas of Upanishads were developed by the famous thinker Shankaracharya. ठीक है, अब हम आते हैं six schools of Indian philosophy. तो six schools क्या हैं? वैशिका, न्याय, योगा, संख्या, वेदांता एंड मीमांसा. Okay. Over centuries, India's intellectual exploration or truth has come to be represented by six systems of. These are known as the Vaishika, Naya, Samkhya, Yoga, Purva, Mimamsa, Vedanta, Uttara Mimamsa. These six systems of philosophy are said to have been founded by sages Kunada, Gotama, Kapila, Patanjali, Jamini, and Vyasa, and respectively. अभी जो फिलोसफीज हैं दे स्टिल गाइड द स्कॉलरली डिस्कोर्स इन आवर. जर्मन बॉर्न ब्रिटिश आइडियोलॉजी इंडोलॉजिस्ट फ्रेडरिक मैक्स मलर ने क्या बोला था, ये जो सिक्स सिस्टम्स ऑफ फिलोसफी हैं, दीज वर डेवलप्ड ओवर मेनी जनरेशन विद कॉन्ट्रीब्यूशंस मेड बाय इंडिविजुअल थिंक. हाउएवर टुडे वी फाइंड एन अंडरलाइंग हार्मनी इन द अंडरस्टैंडिंग ऑफ ट्रूथ ऑल्दो दे सीम डिस्टिंक्ट. ओके, द वाइज बैक. There is a dialogue based on a story from one of the famous Upanishads, the Chandogya Upanishad. Chanaka and Abhipratarin were two sages who worshipped the universal soul.
अब एक बार वो बैठे, दे सैट डाउन टू ईट, बेगर आया उनके पास और उसने कुछ खाना मांगा, ठीक है। तो उन दोनों ने बोला कि वी के नॉट स्पेयर एनी थिंग फॉर यू। शौनका ने बोला हमारे पास कुछ नहीं है। लर्नर्ड सर्स, तो बेगर ने बोला, बेगर ने पूछा कि लर्नर्ड सर्स हुम डू यू वॉश। तो कनर्स ने बोला कि द यूनिवर्सल सोल। तो फिर क्या हुआ कि बेगर ने बोला आ इट मीन्स दैट यू नो दैट यूनिवर्सल सोल फिल्स द एंटायर वर्ल्ड। यस यस यू नो दैट स्टेज इज नॉट इट, इफ द यूनिवर्सल सोल फिल्स द वर्ल्ड इट फिल्स मी टू। हु एम आई बट अ पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, द बेगर आस्क। यू स्पीक द ट्रूथ ओ यंग ब्राह्मण, देन ओ सेजेस, बाय नॉट गिविंग मी फूड यू आर एक्चुअली डिनाइंग फूड टू द यूनिवर्स। सो द सेजेस रियलाइज द ट्रूथ ऑफ ऑल द बेगर सेड एंड शेयर्ड देयर फूड विद हिम, ठीक है। फिर आते हैं हम पनीनी द ग्रामेरी। अब ये एक टाइम था जब जो बाकी सारे स्कॉलर्स भी थे दे वर ऑल्सो एट, तो वन ऑफ द वेरी फेमस मोस्ट फेमस स्कॉलर्स वॉज पनीनी, हु प्रिपेयर्ड अ ग्रामर, ठीक है। ही अरेंज्ड वोवल्स एंड कॉन्सोनेंट्स इन अ स्पेशल ऑर्डर एंड देन यूज दीज टू क्रिएट फॉर्मूले लाइक यू दोज यू फाइंड इन अलजेब्रा। ही यूज दीज टू राइट डाउन द रूल्स ऑफ द लैंग्वेज इन शॉर्ट फॉर्म। अराउंड 3000 लैंग्वेज के रूल्स इसने लिखे, ठीक है। आते हैं जैनिज्म। नाउ द लास्ट एंड द 24th तीर्थकर ऑफ द जैनाज द वर्धमाना महावीरा ऑल्सो स्प्रेड हिज मैसेज अराउंड दिस टाइम 2500 ईयर्स। ही वॉज अ क्षत्रिय प्रिंस ऑफ द लिच्छावीज, अ ग्रुप दैट वॉज पार्ट ऑफ द वज्जी संघा, ठीक है। एट द एज ऑफ 30 वो अपने घर से निकल गए। ही लेफ्ट होम, वेंट टू लिव इन अ फॉरेस्ट। फॉर 12 years ही लेड अ हार्ड एंड लोनली, एट द एंड ऑफ विच सिमिलर टू बुद्धा ही ऑल्सो अटेन्ड एनलाइट। उन्होंने एक सिंपल सा फंडा सिखाया, सिंपल डॉक्ट्रिन थी कि मैन एंड वुमेन हु विश टू नो द ट्रूथ मस्ट लीव, एनी बडी वॉन्ट्स टू नो वॉट लाइफ इज ऑल अबाउट हैज टू लीव देयर होम। दे वर रिटन डाउन इन द फॉर्म ऑफ विच they are presently available at a place called Vallabhi in Gujarat about 1500 years ago. They must follow very strictly of the rules of Ahimsa, which is not hurting or killing living beings. All beings long to live and all to all things life is pure. Ordinary people could understand the teachings of Mahavira and his followers because they used Prakrit. ठीक है, similar to Buddha, Mahavira also used Prakrit. अब नाउ देयर वर सेवरल फॉर्म्स ऑफ प्राकृत, तो हर कंट्री के अलग अलग पार्ट में अलग अलग फॉर्म ऑफ प्राकृत यूज, ठीक है। एंड वॉज नेम्ड आफ्टर द रीजन्स इन विच दे वर स्पोकन। फॉर एग्जाम्पल, प्राकृत स्पोकन इन मगध वॉज नोन एज मगधी। नाउ फॉलोअर्स ऑफ महावीरा हु वर नोन एज जैनास हैड टू लीड वेरी सिंपल बेगिंग, दे हैड टू बी एब्सोल्युटली ऑनेस्ट, दे वर told to not steal, they had to observe celibacy, all men had to give up everything including their clothes, ठीक है। द वर्ड जैना कम्स फ्रॉम द टर्म जीना, विच का मतलब होता है कॉन्कर, ठीक है। अब ये बहुत डिफिकल्ट था फॉर मोस्ट, ये इतने स्ट्रिक्ट रूल्स थे, लेकिन फिर भी काफ़ी लोग निकल गए अपने घरों से टू लर्न एंड टीच दिस वे ऑफ लाइफ। फिर क्या था, बहुत तो पीछे रह गए और उन्होंने सपोर्ट करा उन लोगों को जो मॉन्क्स और नंस को फूड प्रोवाइड करते, वो सपोर्ट देते। एंड ये जैनिज्म जो था ये कैसे सपोर्टेड था, ये मेनली ट्रेडर्स सपोर्ट, फार्मर्स वुड टू किल इंसेक्ट्स टू प्रोटेक्ट देयर क्रॉप्स, फाउंडेड मोर डिफिकल्ट टू फॉलो दीज। ओवर हंड्रेड्स ऑफ इयर्स जैनिज्म स्प्रेड टू डिफरेंट पार्ट्स ऑफ नॉर्थ इंडिया, गुजरात, तमिलनाडु एंड कर्नाटक। ये थी महावीरा की टीम एंड उनके फॉलोअर्स, और ये जो टीचिंग्स थी ओरली ही डिस्ट्रीब्यूट होती थी फॉर सेवरल सेवरल सेंचुरी। फिर हम आते हैं द संघा। नाउ बोथ महावीरा एंड बुद्धा फेल्ट दैट जो भी उनके घर से निकलते थे दे ओनली कुड अटेन ट्रू नॉलेज। दे अरेंज फॉर देम टू स्टे टुगेदर इन द संघा एंड एसोसिएशन फॉर दोज हु लेफ्ट देयर होम। द रूल्स मेड फॉर द बुद्धिस्ट संघा वर रिटन डाउन इन अ बुक कॉल्ड द विनाया पिटाका। ना अब हमें बताया कि इससे हमें रियलाइज हो गया कि देर वर सेपरेट ब्रांचेस फॉर मैन एंड वुमेन, ऑल मैन कुड जॉइन द सांगा। हाउएवर चिल्ड्रन हैड टू टेक द परमिशन ऑफ द पेरेंट्स एंड स्लेव्स दैट ऑफ देयर मास्टर।
to join the assembly. Those who worked for the king had to take his permission, and debtors that of creditors. Women had to take their husband's permission. Men and women who joined the assembly call it simple wife. ठीक है, क्या करते थे most time? क्या करते थे most time? Meditation. Cities में जाते थे, villages में जाते थे. They used to beg for food, खाना मांगते थे. Fixed hours के बीच में begging food करते थे. That is why they were known as the Prakrit word for renouncer, beggar and bhikkhu. They taught others and wo ek dusre. They also held meetings to settle any quarrels that took place with in the sanghas. So koi bhi aise ladai hoti thi, kuch bhi aise dispute hota tha, to wo meeting hold karte. Then they made sure ki jo bhi unke followers hai unke beech mein jo bhi dispute hai wo acche se solve ho jaye. Now those who joined the Sangha included Brahmins, Kshatriyas, merchants, laborers, barbers, courtesans. So, Sanghas ko kin kin ne join kara? Brahmins, Kshatriyas, merchants, laborers, barbers, courtesans, and slaves. बहुत लोगों में इससे सांगास में से बहुत लोगों ने जो टीचिंग्स ऑफ बुद्धा हैं, गौतम बुद्ध के रूल्स ऑफ सिंपल लिविंग है, बुद्धिज्म के जो टीचिंग्स हैं उनको क्या करा, लिखा. एंड सम ऑफ देम ने बहुत ही ब्यूटीफुल पोएम्स पोस्ट करी, ऐसे डिस्क्राइब कर कि सांगा को फॉलो करने के लिए लाइफ क्या. ठीक है, नाउ वी कम टू मॉनेस्ट्री. नाउ टू बिगिन विद, बोथ जैन एंड बुद्धिस्ट मॉन्क वेंट फ्रॉम प्लेस टू प्लेस थ्रू आउट द ईयर टीचिंग. तो बहुत बार क्या होता था कि पूरे साल ही जैन मॉन्क्स भी एंड बुद्धिस्ट मॉन्क्स दोनों ही एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते थे. क्यों? टू टीच पी देयर वेज ऑफ लाइफ एंड जो भी उनकी लर्निंग, जो भी नॉलेज अक्वायर करी, जो भी उनकी लर्निंग्स. द ओनली टाइम दे स्टेड इन वन प्लेस वॉज ड्यूरिंग द रेनी सीजन. तो जो ओनली टाइम था जब वो एक जगह पर रहते थे वो कौन सा टाइम था? रेनी सीजन का टाइम, वैन इट वॉज वेरी डिफिकल्ट. अब रेनी सीजन में ही क्यों रहते थे? क्योंकि उन्हें पता था कि रेनी सीजन में ट्रैवल करना बहुत मुश्किल. Then their supporters built temporary shelters for them in gardens or they live in natural caves and hills. इन्हीं जो areas थे जहाँ वो travel करते थे, तो जो उनके supporters थे वहाँ पे followers थे, उन्होंने shelters बनाना शुरू कर दिया इनके लिए, gardens and caves में इनको रखना शुरू कर दिया. As time went on, these supporters wanted more permanent shelters. तो परमानेंट शेल्टर्स के नाम पे क्या बिल्ड हुई? मॉनेस्ट्री. दे वर नोन एज विहारास. मॉनेस्ट्रीज बिल्ड होने लगी और मॉनेस्ट्रीज को क्या बोलते थे? वो विहारास. जैसे देखिए, अ केव हॉलोड आउट इन द हिल्स, दिस इज द केव इन कार्ली, प्रेजेंट डे महाराष्ट्र. मॉन्क्स एंड नन्स लिव्ड इन दीज शेल्टर. तो जो अर्लीस्ट विहारास होते थे ना, दे वर नाउ मेड ऑफ वुड. And then they were made of brick. Some were even in caves that were dug out in hills, especially. So, कुछ तो विहारास किससे बनते थे? वुड से. कुछ बनते थे ब्रिक. कुछ ऐसे भी थे जो हिल्स को डग आउट करके बनते थे, जैसे वेस्टर्न इंडिया में. ठीक है, वेरी ऑफन क्या होता था कि लैंड ऑन विच द विहारा वॉज बिल्ड वर डोनेटेड बाय रिच लैंड ओनर. तो जो ये लैंड होता था जिस पर ये विहारा बिल्ड करते थे, ये कौन गिफ्ट करता था इनको? इनके पास कैसे आता था ये लैंड? कोई रिच लैंड ओनर या फिर किंग या कोई ऐसे इनको देता था ताकि ये मॉनेस्ट्री क्रिएट कर. तो लोकल पीपल केम विद गिफ्ट्स ऑफ फूड, क्लोथिंग, मेडिसिन फॉर द मॉन्क्स एंड बाकी रिसोर्सेज. मॉन्क्स और नन्स को कैसे मिलते थे? जो भी उस एरिया के लोकल लोग होते थे वो टुगेदर आके गिफ्ट्स लेके आते थे, जैसे कि फूड, क्लोथिंग, मेडिसिन लेके आते थे इन्हीं मॉन्क्स नन्स के लिए, इन्हें मॉनेस्ट्री में कोई प्रॉब्लम ना हो जब भी अपने एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर रहे हैं, इनको सारी इस टाइप की फैसिलिटीज. और इन चीज़ों के रिटर्न में जो मॉन्क्स और नन्स थे वो लोगों को क्या देते थे? दे टॉट द पीपल देयर टीचिंग. ठीक है, ओवर द सेंचुरीज बुद्धिज्म स्प्रेड टू मैनी पार्ट्स ऑफ द सबकॉन्टिनेंट. तो इसी तरीके से बुद्धिज्म स्प्रेड होता रहा टू मैनी पार्ट्स ऑफ द कॉन्टिनेंट, नॉट जस्ट वन वेस्टर्न पार्ट. बट इंडिया के काफ़ी एरियाज में बुद्धिज्म, एक्चुअली एशियन सब कॉन्टिनेंट काफ़ी एरियाज में बुद्धिज्म स्प्रेड होता रहा वन प्लेस आफ्टर द अदर. ठीक है, नाउ वी कम टू द सिस्टम ऑफ आश्रम.
अराउंड द टाइम एंड जैनिज्म एंड बुद्धिज्म वर बिकमिंग मोर पॉपुलर, ब्राह्मण्स डेवलप्ड द सिस्टम ऑफ आश्रम. हियर द वर्ड आश्रम डज नॉट मीन अ प्लेस वेयर द पीपल लिव एंड मेडिटेट. इट इज़ यूज फॉर अ स्टेज ऑफ लाइफ. जो वर्ड है आश्रम, इसका मतलब नहीं है कि कोई प्लेस का नाम है आश्रम. इट इज़ अ वर्ड यूज टू डिस्क्राइब अ स्टेज ऑफ लाइफ. फोर आश्रमास वर रिकग्नाइज, ब्रह्मचार्य, गृहस्थ, वनप्रस्थ एंड संन्यासा. तो अब ब्राह्मण, क्षत्रिय एंड वैश्य मैन वर एक्सपेक्टेड टू लीड सिंपल लाइफ एंड स्टडी द वेदास ड्यूरिंग द अर्ली ईयर्स ऑफ ब्रह्मचार्य. देन दे हैड टू मैरी एंड लिव एज हाउस होल्ड्स विच इज गृहस्थ. देन दे हैड टू लिव इन द फॉरेस्ट एंड मेडिटेट विच इज वनप्रस्थ. एंड फाइनली दे हैड टू गिव अप एवरीथिंग एंड बिकम संन्यासी. तो क्या होता था कि पहले उनको बोला जाता था कि तुम ब्रह्मचार्य की तरह अच्छी सिंपल लाइफ जियो, स्टडी करो वेदास को इन योर अर्ली ईयर, फिर तुम शादी करो, तुम अपना घर बसाओ, तुम्हें गृहस्था की तरह अपनी जिंदगी जी, उसके बाद तुम्हें फॉरेस्ट में जाके मेडिटेट करना, तुम्हें वनप्रस्थ की तरह अपनी लाइफ जी, एंड फाइनली एंड में तुम्हें सब कुछ गिव अप करके संन्यासिन बन जाना. दिस द सिस्टम ऑफ आश्रमास टॉट बाय ब्राह्मण. Now this system of ashramas allowed men to spend some parts of their life in meditation. इसी system की वजह से जो men होते थे उन्हें ये sort of allowance मिल गई कि तुम कुछ part of life अपना meditation के लिए dedicate कर. लेकिन women were not allowed to stay Vedas and they had to follow the ashram chosen by the husband. तो women का क्या होता था, क्योंकि उनको Vedas पढ़ना allowed नहीं था, तो जो भी उनका husband choose कर रहा करने के लिए जिस भी स्टेज ऑफ आश्रम है, विमेन हैड टू जस्ट फॉलो दैट. ठीक है, नाउ ज़ोरोस्टर वाज अ ईरानियन प्रॉफेट, ईरान की बात. हिज टीचिंग्स आर कंटेन्ड इन अ बुक कॉल्ड द अवेस्ता. द लैंग्वेज ऑफ द अवेस्ता एंड द प्रैक्टिसेस डिस्क्राइब इट आर वेरी सिमिलर टू दोज ऑफ द वेदा. द बेसिक टीचिंग ऑफ आर कंटेन्ड इन द मैक्सिम गुड थॉट्स, गुड वर्ड्स एंड गुड. सिमिलर टू द वेदास, ज़ोरोस्टर एक ईरानियन प्रॉफेट था जिसकी एक बुक है अवेस्ता. एंड जो लैंग्वेज है और जो चीज़ें डिस्क्राइब्ड हैं इस बुक में, दे आर वेरी सिमिलर टू द थिंग्स दैट आर द बेसिक टीचिंग्स दैट आर डिस्क्राइब्ड इन द वेदा, जिसका ऑल्सो इंटेंशन मोटिवेशन इज गुड थाट्स, गुड वर्ड्स एंड गुड डी. ठीक है, जैसे कि एक वर्स है ज़ेंदा अवेस्ता, इट सेज लॉर्ड ग्रांट स्ट्रेंथ एंड द रूल ऑफ ट्रूथ and good thinking by means of which one shall create peace and tranquility. Okay, for more than 1,000 years Zoroastrianism was a major religion in Iran. Later some Zoroastrians migrated from Iran and settled down in the coastal towns of Gujarat and Maharashtra. They were the ancestors of today's Parsi community. So Parsis the kaun se religion se originate hue Zoroastrian. Now let's recall, let's study the keywords very quickly. Tanha, Prakrit, Upanishad, Atman, Brahman, Ahimsa, Jain, Sangha, Bhikkhu, Vihara, Monastery, Ashram. Some important Upanishadic thinkers, Brahma teacher, Mahavira and the Buddha about 2500 years ago. Tino sort of categories were assigned. गई है कि जो उपनिषद थिंकर्स थे और जो जैन की महावीरा के बारे में एंड जो लॉर्ड बुद्धा थे वो अबाउट 2500 ईयर्स स्टार्ट किए थे. फिर राइटिंग डाउन ऑफ द जैन टेक्स्ट कब हुआ गया था, कंपोजिंग बोल सकते जो जैन टेक्स्ट है वो कब हुआ गया था, अबाउट 1500 ईयर्स. दी आर सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट डेट्स this chat. Thank you for watching. I hope this video could clear a lot of your doubts about this section. Very easy chapter. There's other concepts nahi hai. Agar acche se pad lenge to acha score kar payenge exam mein. I'm extremely sure ye Unacademy class apart ke videos aap poori dekha kariye, isko revise kariye, isse notes banaiye, aapko bahut help hogi. And I made sure to cover every aspect, every important aspect of this chapter in the lesson. कुछ भी नहीं छूटा है आपका, अच्छे से आप पढ़ाई करिए. क्वेश्चन आई एम श्योर कि विल स्कोर वेरी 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 वेल इन योर एग्जाम्स. दिस इज अनअकैडमी क्लास अपार्ट, शुड बी अ वन स्टॉप सॉल्यूशन
for exam preparation, 6:30 p.m. social studies, best educators, best content, all CBSE chapters perfectly covered. Like this video, share it with your friends, subscribe to Unacademy Classipart, and just get back, get going. Come back to Unacademy to see more of this content. I will be uploading more chapters. Let's crack it with Unacademy. Good luck and bye bye.